connect the world. We can hear the world. We connect the world. अब हम आते हैं हमारे लिंग सिक्स साउंड्स पे। ये भी आप लोग काफी वाकिफ हो इससे। जैसे कि आपको पता है ये 6 से 6 साउंड, ये एक दैनिक चेक है। इट्स अ डेली लिसनिंग चेक। ये आपको करना, स्पेशली छोटे बच्चों के लिए, ये सुबह में करना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि आपको पता चले कि आपका बच्चा सही से पूरी फ्रीक्वेंसी रेंज, जैसे मैंने आपको स्तर के बारे में बताया कि ये पूरी फ्रीक्वेंसी रेंज में ये अच्छे से सुन सकता है। अभी यहाँ आप देखेंगे कि ये आ, उ, ई, स, ये लो फ्रीक्वेंसी जो 200 250 फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज से लेके 8000 फ्रीक्वेंसी तक ये स्पीच साउंड्स, ये सिक्स साउंड्स जो है ये स्प्रेड है। तो जब बच्चा आसानी से इसको रिपीट कर सकता है या सुन सकता है, तो हमें ये समाधान हो जाता है कि यस, द लिसनिंग डिवाइस, जो बच्चा जो श्रवण टेक्नोलॉजी होता है वो अच्छे से उससे सुन सकता है। को कोई भी संदेह है कि इसको किस तरह से बच्चे के साथ किया जाए, तो प्लीज विदाउट झिझक अपनी ऑडियोलॉजिस्ट, ऑडिटरी वर्बल थेरेपिस्ट या स्पीच थेरेपिस्ट से जरूर सलाह लें, और किस तरह से उसको किया जाए उसके ऊपर आप जानकारी लें। क्योंकि यहाँ पे जैसे आपने बताया है म, तो ये म नहीं, हमें उसको ऐसे उसके सुनवाना है। तो प्लीज अपने प्रोफेशनल से आप हेल्प लीजिए।